महाराष्ट्र राज्यामधील शेतकरी हा मोठ्या प्रमाणात कांदा पीक घेत असतो परंतु गेल्या काही दिवसांपासून शेतकऱ्यांच्या कांदा पिकाला योग्य बाजारभाव मिळत नाहीये त्यामुळे शेतकरी आर्थिक संकटामध्ये सापडलाय त्यामुळे कांदा उत्पादक शेतकऱ्यांना सरकारनं योग्य आर्थिक मदत करावी अशी मागणी शिरूर लोकसभा मतदार संघाचे खासदार शिवाजीराव आडवरा पाटील यांनी लोकसभेमध्ये केली आहे आदरणीय स्पीकर मॅडम मैं महाराष्ट्र के किसानों के संबंधित एक गंभीर मुद्दे पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा पूरे महाराष्ट्र में बड़ी संख्या में किसान नियमित रूप से प्याज की खेती कर रहे हैं वे उनकी सफल के लिए उन्हें मिलने वाले मूल्य पर पूरी तरह निर्भर है पिछले कई महीनों में इन गरीब किसानों अपनी खेती खेती किए गए निवेश का कुछ प्रतिशत भी नहीं मिल रहा है किसान आंदोलन कर रहे हैं और सरकार को अपना गुस्सा दिखाने के लिए अपने उत्पाद सड़कों पर फेंकने के लिए मजबूर है ये सरकार द्वारा उचित विपणन और अन्य आवश्यक उपायों के कमी कारण हो रहे मैडम स्पीकर यह अनुमान है कि एक किसान प्याज की खेती के लिए प्रति एकड़ लगभग बासठ हजार सौ रुपया खर्चा करता है जिसे लगभग नौ हजार किलोग्राम प्याज का उत्पादन होता है जबकि उसे दो रुपया प्रति किलो की रकम अल्प राशि मिलती है जो प्रति एकड़ अठारह हजार रुपया से अधिक नहीं होती है यह बहद बेहद अकल्पनीय है और किसानों के साथ बहुत अन्याय है उसकी मेहनत पर पूरी तरह बेकार चली जाती है उसके पास आय का दूसरा कोई स्रोत नहीं होता है सरकार ने खेती में होने वाले उच्च व्यय ध्यान में रखते हुए प्याज की खेती के खरीद मूल्य को बढ़ाने का वादा किया था लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ है भारत सरकार के इस बात संबंध में कोई दीर्घकालीन नीति नहीं है इसलिए सरकार को इन गरीब किसानों को तत्काल अधिक आधार पर सहायता करना चाहिए मैडम स्पीकर मैं आपके माध्यम से द्वारा सरकार से अनुरोध करना चाहता हूँ कि किसानों की पीड़ा कम करने के लिए उचित और तत्काल कार्रवाई करनी चाहिए इसे न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों की फसल की खरीद के बाद जो प्रचलित दरों अधिक होनी चाहिए अर्थात निजी क्षेत्र से मदत से कम से कम 15 लाख टन प्याज की एक महीने के स्टॉक का बफर स्टोर धन्यवाद अमोल जाधव सी 24 तास अंबेगाव सब्सक्राइब करा आमच्या यूट्यूब चॅनल वर आणि बेल आयकॉन वरती क्लिक करा सर्वात पहिले आपल्या परिसरातील बातम्या बघण्यासाठी